दोस्तों ये देख रहे हैं आप हिरन और ये हॉर्स और ये 3D बनी हुई है। ये सब हम लोग की फैक्ट्री में बनती है। और ये डोर है अपना और रेलिंग का काम होता है पूरा। और ये मिरर फ्रेम है, पार्टीशन है, ये डोर है अपना, जाली बनी हुई है। हर टाइप की डिज़ाइन अपने वहाँ होती है। और ये पार्टीशन बोर्ड है, पार्टीशन है, MDF जाली, 3D कटिंग, रेलिंग, MSSS, हर मटेरियल पे अपने वहाँ डिज़ाइन होता है। और सभी बोर्ड अपने यहाँ कटते हैं हर टाइप के। ये है